हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। होप अच्छे होंगे आप सब। तो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं खांसी को जड़ से ख़त्म करने के घरेलू नुस्खे। उससे पहले मैं बता दूं कि खांसी होती क्या है। खांसी जुखाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी साइंस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाते। हमारे ही किचन में कुछ ऐसे नुस्खे छिपे हैं जिनसे खांसी जुखाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फूर हो जाती है। तो आइए हम आपको बताते हैं खांसी जुखाम में रामबाण ये घरेलू नुस्खे। नंबर 1, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 2, अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। नंबर 3, लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। नंबर 4, मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुखाम में काफ़ी राहत मिलती है। नंबर 5, काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। इससे बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। सो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।